बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम बनाने लगे हैं कावा। आपको पता है कि मौसम तब्दील हो रहा है और सर्दियां आ रही हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गला ख़राब, गले में खराश, नाक बंद, तो उसके लिए हम लेके आए हैं ये कावा। तो मैंने 2 कप का सामान ले लिया और सबसे पहले ये देखें, ये है किशमिश। तो ये बड़ी किशमिश लेनी है, तो 10 से 12 दाने हैं। और ये बड़ी इलायची है। यहाँ पे लहसुन है, तो 2 अदद लहसुन के जवे और 2 अदद दालचीनी। यहाँ पे अदरक का टुकड़ा और यहाँ पे थोड़ी सी पत्ती, चाय वाली पत्ती, आप कोई भी ले सकते हैं। और यहाँ पे थोड़ी सी सौंफ है। तो स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो यहाँ पे हमने 2.5 कप पानी के लेने हैं, क्योंकि हम 2 कप की रेसिपी बना रहे हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम किशमिश लेंगे। आपके पास अगर किशमिश नहीं है तो मुनक्का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इलायची डालेंगे, सौंफ डालेंगे, अदरक का टुकड़ा, दालचीनी, लहसुन और ये पत्ती। आप कप डाले हैं तो इतना पकाना है कि ये 2 कप रह जाए कावा। तो ये तकरीबन हमारा कावा बिल्कुल रेडी है। हमने 8 मिनट के लिए इस कावे को पकाना है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम मिक्स करेंगे 1 चम्मच छोटी शक्कर की, इसके टेस्ट को अच्छा करने के लिए। बच्चे पीते नहीं हैं। और तो दूसरे में डालेंगे हम शहद। दोनों चीज़ें बहुत फ़ायदेमंद हैं। और बड़ों के लिए 1 कप और छोटे बच्चों के लिए आधा कप इस्तेमाल करें, आपको बहुत जल्द फ़र्क पड़ेगा। आपको दवाई लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, आप इसी से ठीक हो जाएंगे। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दिया करें ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।